हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? तो आप सब दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा खांसी के सिरप के बारे में, जिसका नाम है ग्रिलिंटस सिरप। इसका इस्तेमाल सूखी खांसी में किया जाता है, यानी कि फॉर ड्राई कफ। सूखी खांसी को नॉन प्रोडक्टिव कफ भी बोला जाता है, जिसमें कफ या बलगम नहीं बनता। आमतौर पर यह खांसी आपके गले की खराशपन से जुड़ी होती है, और ये परेशानी आपको जुखाम, एलर्जी और गले की खराश की वजह से भी हो सकती है। ग्रिलिंटस सिरप, जो कि सूखी खांसी और खुशक खांसी को दबाता है, जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक से पानी बहना, गले की खराश में ये सिरप बहुत ही राहत देगा। दोस्तों, एक ख़ास बात बता दूं, ग्रिलिंटस सिरप जो कि कुछ ही मिनटों में असर करता है और खांसी को पूरा आराम करता है।